हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ हमें हिचकी क्यों आती है, मतलब व्हाई डू वी गेट हिकअप्स। तो देखिए, हमारे लंग्स के नीचे और स्टमक के ऊपर एक मसल होती है जिसका नाम होता है डायफ्राम। तो जब हम सांस लेते हैं तो ये हमें ऊपर नीचे होने में हेल्प करती है। तो देखिए, जब हम बहुत जल्दी खाते हैं या फिर बहुत ज़्यादा खा लेते हैं तो हमारा पेट फूल जाता है और इसे जगह नहीं मिलती ऊपर नीचे होने की। तो और हमारे लंग्स भी अच्छे से काम नहीं करते। और जो हमारे एक मसल होती है गले में जो हमें सांस लेने में हेल्प करती है, वो भी थोड़े अजीब ढंग से करने लगते हैं। तो ये एक आवाज़ प्रोड्यूस करती है, वो होती है हमारी हिकअप यानी हिचकी। लेकिन हमें हमारे बड़े बुजुर्गों ने बताया है कि जब हमें कोई याद करता है तो हमें तब हिचकी आती है, पर नहीं, मैंने जो आपको रीज़न बताया है वही रियल रीज़न है। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय।